स्लाइम मंगवाई है मीशो से, चलो उसको अनबॉक्स करते हैं। स्लाइम ट्रांसपेरेंट 3 कलर्स और एक ग्लिटर, ठीक तो है। बनाते हैं जल्दी से। हाँ जल्दी से खोलो। देखिए, ओह माय गॉड, ये बहुत सॉफ्ट है। अद्विका गौरवी को भी दे दो। अभी खोलो मत, चलो हम ना इसको ऊपर निकाल। से कलर डाल देते हैं। निकालो उसको। अच्छा निकालते हैं, 10 घंटे तो निकालने में लगेंगे। कैसी है स्लाइम? बहुत अच्छी है, पर ये टूट बहुत रही है। हाँ टूट बहुत रही है, पर हम इसको जोड़ेंगे। ये खोलो, दीदी खोलो। हाथ पे लेके करो। गौरवी स्लाइम